दोस्तों आइए मैं चाहता हूँ कि अब थोड़ा सा जायका तब्दील किया जाए, थोड़ा सा हंसी मजाक की तरफ चलते हैं। तंज़ो मिज़ाह के शायर से मुलाकात करते हैं। नागपुर के एक शायर थे नाज़िम अंसारी साहब, उन्होंने कहा कि जो उनके हाथ में लेटर दिखाई देता है, जो उनके हाथ में पेपर दिखाई देता है, वो खाकसार का लेटर दिखाई देता है। जो उनके हाथ में पेपर दिखाई देता है, वो खाकसार का लेटर दिखाई देता है। जतन हजार किए जाके तब चढ़ी हंडिया, हराम खोरों को लंगर दिखाई देता है। तो दोस्तों तंज़ो मिज़ाज जो है कहीं ना कहीं आपके लबों पर मुस्कान भी आ जाती है और आपके दिल में कोई ना कोई नश्तर भी चुबो दिया जाता है लफ्जों के जरिए से। और ये काम मज़ाह के तंज़ो मिज़ाह के शोरा ही करते हैं। हमारी अपनी सरजमीन के तंज़ो मिज़ाह के शायर आली जनाब मोहतरम सुहेल अंजुम साहब से इस वक्त मैं गुजारिश गुजारूं आपकी जोरदार तालियों में आपको हंसाने का जिम्मा मैं सुहेल अंजुम साहब के सुपुर्द करता हूं। ओ मेरी जान तेरे प्यार से फांसी अच्छी अच्छी, ओ मेरी जान तेरे प्यार से फांसी अच्छी, तेरी आवाज से बीमार की खांसी अच्छी अच्छी, तेरी आवाज से बीमार की खांसी अच्छी। चार मिसरे देखना। हसीनों के दर से हकाला गया हूँ, हसीनों के दर से हकाला गया हूँ, बुढ़ापे में दिल से निकाला गया हूँ। अच्छा है भाई, वाह। हसीनों के दिल से निकाला गया हूँ, हसीनों के दर से हकाला गया हूँ, अच्छा है। बुढ़ापे में दिल से निकाला गया हूँ। और भपारा भी मुझसे वो लेते हैं ऐसे, क्या बात। भपारा भी मुझसे वो लेते हैं ऐसे, मैं पानी में जैसे उबाला गया हूँ। अच्छा है, वाह भाई। भपारा भी मुझसे वो लेते हैं ऐसे, मैं पानी में जैसे उबाला गया हूँ। चार मिसरे देखना के उस गुल बदन की आंख है अंगार की तरह, उस गुल बदन की आंख है अंगार की उस तरह, गुल बदन की आंख है अंगार की तरह, ये और बात चेहरा है भंगार की तरह। क्या बात है, ये और बात चेहरा है भंगार की तरह। और शेर देखना के लगती है भूत बंगले की वेलन भी सालियाँ, लगती है भूत बंगले की वेलन भी सालियाँ, साला भी लग रहा है चिड़ी मार की तरह। क्या बात है, साला भी लग रहा है चिड़ी मार की तरह। और चार मिसरे देखना। देख ऐसा किया नहीं करते, देख ऐसा किया देख नहीं, ऐसा किया नहीं करते, देख ऐसा किया नहीं करते, टेढ़ा मेढ़ा चला नहीं करते। अच्छा है भाई, वाह। टेढ़ा मेढ़ा चला नहीं करते, फंस गया ना तू पैप के अंदर। क्या बात है, फंस गया ना तू पैप के अंदर, फंस गया ना तू पैप के अंदर, इस तरह से घुसा नहीं करते, इस तरह से घुसा नहीं करते। दोस्तों ये निहाल साहब की याद का मुशायरा है। निहाल साहब की बात बहुत अलग थी। अभी जब मालेगांव में इलेक्शन होता है तो नए नए लोग कैसे कैसे चुन के आ जाते हैं, ये अल्लाह ही जाने। एक साहब चुन के आ गए, हम लोग शायर उनके घर गए, बोले साहब आपके हिसाब में मुशायरा है। क्या बात। तो बोले ठीक है। मुशायरा शुरू हुआ, साहब आए, नवे थे, थोड़ा डर रहे थे, तो बोले मैं सामने बैठूंगा। ठीक है, सामने बैठ। अब जो शायर पढ़ रहा है, वकील साहब देखना, जो शायर पढ़ रहा है, सर तवज्जो चाहता हूँ, सर तवज्जो चाहता हूँ। जो शायर पढ़ा खड़ा वो पूछा, बोले सर तवज्जो चाहता हूँ, मुशायरा खिलाफ। आखिरी में नाज़िम मुशायरा ने कहा कि सदर साहब से गुजारिश की जाती है कि दो लफ्ज़ आकर बोले। वो हजरत आए और माइक पे बोले, मुशायरा बहुत बढ़िया हुआ, हर शायर ने बहुत अच्छा पढ़ा और मुझसे तवज्जो मांगी है। मैं वादा तो नहीं करता, लेकिन हर शायर को एक एक तवज्जो देने की भरपूर कोशिश करूँगा। अच्छा है भाई, बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह।
दोस्तों 4 मिसरे देखना। मैं भलती रात में तुझको जगा के भाग जाऊंगा, मैं भलती रात में तुझको जगा के भाग जाऊंगा, मैं तेरी टीन पे पत्थर चला के भाग जाऊंगा। क्या बात, मैं तेरी टीन पे पत्थर चला के भाग जाऊंगा। और ये शेर बतौर ख़ास आज के कन्वीनर मुशायरा सादिक हुसैन अशरफी के लिए है कि तू सीधे से मेरी चाय मंगा ले देख ले वरना, तू सीधे से मेरी चाय मंगा ले देख ले वरना मैं तेरे हाथ की चाय गिरा के भाग जाऊंगा। क्या बात है भाई। मैं तेरे हाथ की चाय गिरा के भाग जाऊंगा। और आखिर में एक गीत देखना। गज़लें सुना या के नज़्में सुना, तेरी महफिल में आए हैं शायर सभी, जल्दी से चाय मंगा, जल्दी से चाय मंगा। बंद देखना जी भाई साहब। बोडा फैशन क्या किया, बम्बू जैसा तन गया, बोडा फैशन क्या किया, बम्बू जैसा तन गया, दाल को काला किया, मुंह